एस्मोस्टल जूनियर सिरप दोस्तों, जो कि बच्चों में होने वाले खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए यूज कराया जाता है और उसका जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिलता है। जैसे दोस्तों आपके बच्चे को बलगम वाली खांसी या फिर अस्थमा की समस्या हो जाती है, जिसकी वजह से बच्चा अच्छे सांस नहीं ले पाता है और सीने में कफ जम गया है, फिर सीने से गड़गड़ की आवाज आ रही, कफ जमने की वजह से गले में दर्द हो रहा है या फिर एलर्जी के कारण खांसी आ रही, तो इन सब सारी समस्या को ठीक करने के लिए, कफ को बाहर निकालने के लिए डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल करवाते हैं, क्योंकि यह सिरप जो है बलगम वाली खांसी और एलर्जी के कारण होने वाली खांसी को ठीक करने के लिए यूज कराया जाता है और उसका जो बहुत अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों इस दवा यूज करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि डॉक्टर जो आपके बच्चे के एज वेट हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग दवा की डोज को अलग अलग डिसाइड करते हैं। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसी दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, आइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगली दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।